हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर माय प्रेगनेंसी एक्सपीरियंस। तो आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा आजकल चल रहा है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि आजकल प्रेगनेंसी कंसीव करना, उसको 9 महीने तक रखना बहुत मुश्किल हो चुका है, क्योंकि कुछ ना कुछ दिक्कत परेशानी बीच बीच में आती ही रहती है। तो सबसे ज़्यादा जिसका अगर फर्स्ट केस ठीक ना रहा हो, ख़राब हुआ हो, तो वो सेकंड प्रेगनेंसी को सोचने में भी डरता है, क्योंकि उनको सब कुछ फिर से वही फर्स्ट प्रेगनेंसी का याद आने लग जाता है कि फ़र्स्ट प्रेगनेंसी में ऐसा हुआ था, कहीं फिर से ना हो जाए, या जो भी चीज़ें हैं। तो ऐसा होता है कि कभी कभी बच्चे की हार्ट बीट स्टार्टिंग में ही नहीं आती है, तो वहाँ पे उनका मिसकैरेज हो जाता है। और कभी कभी ऐसा होता है कि बीच में कुछ पता चलता है, जैसे 5th या 6th मंथ में, कि बेबी में कोई डिफेक्ट है, तो स्टिल बर्थ हो जाता है 6-7 मंथ तक, तब बेबी नहीं बच पाता है। और थर्ड होता है कि बेबी पूरे टाइम में होता है, पर वो किसी न किसी वजह से नहीं रह पाता है। तो यही सब चीज़ें एक माँ के दिलो दिमाग पर बहुत असर डालती हैं, और वो मजबूर हो जाती हैं सोचने में कि क्या सेकंड प्रेगनेंसी सही होगी, कहीं फिर से ये सब जो टाइम ने मतलब टाइम के साथ जो भी हुआ था वो फिर से ना हो जाए। तो मैं आप सभी को यही बताना चाहती हूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारे साथ जो भी एक बार होता है, एक प्रेगनेंसी में होता है, बिल्कुल ऐसा नहीं है कि वो दोबारा होगा, बिल्कुल भी नहीं। तो इसलिए ये सोचकर घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि हाँ, पहली प्रेगनेंसी में मेरे बेबी को हार्ट बीट नहीं आई थी तो दूसरी में भी नहीं आएगी, या फिर पहली में कुछ डिफेक्ट था तो दूसरी में भी होगा। क्योंकि ये मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है। मेरी फर्स्ट प्रेगनेंसी बहुत ही ज़्यादा, मतलब आप कह सकते हैं ऐसी थी जिससे ज़मीन तक हिल गई थी, मेरे पैरों तले ज़मीन हिल गई थी। 8-9 महीने तक मैं बिल्कुल चैन से नहीं बैठी थी। पर फिर भी किसी तरीके से जब मैंने सेकंड प्रेगनेंसी प्लान करी, बहुत डर था मन के अंदर कि गलत ना हो जाए, कुछ गलत ना हो जाए, पर सब कुछ अच्छा हो गया। और उसके बाद मेरा बिल्कुल एक हेल्दी बेबी हुआ है। तो इसीलिए आप में से जो भी दूसरी प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहती हैं वो बिल्कुल कर सकती हैं। अगर हाँ, बार बार ऐसा होता है कि बेबी की हार्ट बीट नहीं आती है, फर्स्ट टाइम भी नहीं आई, सेकंड टाइम भी नहीं आई, तो आपको अच्छे से अपने पूरे टेस्ट करवाने की ज़रूरत है। अपने गायनों से मिले, पूरे अच्छे से टेस्ट करवाएं, फिर जाके अच्छे से सब कुछ देख करके ही आप प्रेगनेंसी को प्लान करें। तो मैं चलती हूँ, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और कोई क्वेश्चन होगा तो ज़रूर पूछिए।